क्या आपने कभी सोचा है कि भारतीय ट्रेन का रंग नीला ही क्यों होता है? एक्चुअली में 1990 से पहले सभी ट्रेनों में वैक्यूम ब्रेकिंग सिस्टम था, लेकिन 1990 के बाद ट्रेन में ब्रेक लगाने के लिए इससे एडवांस टेक्निक आई जिसे एयर ब्रेकिंग सिस्टम कहते हैं। इसके बाद वैक्यूम और एडवांस ब्रेकिंग सिस्टम की ट्रेन को पहचानना मुश्किल हो रहा था। फिर जिसमें वैक्यूम ब्रेकिंग सिस्टम था उसे लाल और एयर ब्रेकिंग सिस्टम वाली ट्रेन को नीले से रंग दिया गया। राजधानी, शताब्दी और ऐसी ही कई स्पेशल ट्रेनें हैं जिन्हें अलग अलग रंगों से रंगा गया है, लेकिन इन सभी ट्रेनों में एयर ब्रेकिंग सिस्टम ही है क्योंकि अब वैक्यूम ब्रेकिंग सिस्टम पूरी तरह से खत्म हो चुका है। ऐसी नॉलेजेबल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें।